तो 10 महीने पहले मैंने इस HP के GK320 पे एक वीडियो बनाई थी और मतलब एक रिव्यू दिया था शॉर्ट में कि मतलब कैसा मुझे ये कीबोर्ड लगा। पर अब मुझे 10 महीने हो चुके हैं इसे यूज करते हुए और इस वीडियो में मैं इसका एक फाइनल रिव्यू देने वाला हूँ कि असल में ये कीबोर्ड मतलब मेरा कितना साथ दिया। 10 महीने से भाई इसे लगातार इस्तेमाल कर रहा हूँ, अच्छाइयाँ बुराइयाँ सारी इस वीडियो में कवर होने वाली है। बाकी मेरा नाम है शुभांकर सिंह, वेलकम टू मिस्टर ऑसम शो। इसी के साथ कार्यक्रम शुरू करते हैं। तो जब मैंने इस कीबोर्ड को लिया था तो अराउंड मुझे 2000 का पड़ा था और क्योंकि इस टाइम पे नया नवेला थोड़ा लॉन्च हुआ था, पर इस टाइम पे इस पे ऑफर्स आते हैं कभी कभी जिसमें ये 1500 का भी मिलता है। नॉर्मली इसकी प्राइस हमेशा 2000 ही रहती है, बट ऑफर्स आते हैं कभी कभी और अभी ग्रेट इंडियन सेल और बिग बिलियन डेज आने ही वाले हैं तो उसमें शायद ये वापस ऑफर में आए। तो बाकी इस वीडियो में मैं सबसे पहले इसकी प्रॉस की बात करूंगा, फिर कॉन्स बताऊंगा, लास्ट में थोड़ा कंपेरिजन करूंगा इस रेंज के बाकी कीबोर्ड्स के साथ। तो सबसे पहली अच्छाई तो इसकी यार ड्यूरेबिलिटी है, क्योंकि यार 10 महीने से मैं इसे यूज कर रहा हूँ और भाई रगड़ के मैंने इसे यूज किया है, मतलब एकदम कतई पटक पटक के यूज किया है और उसके बाद भी इसकी एक भी कीज में अभी तक कोई फॉल्ट मुझे देखने को नहीं मिला। मतलब सारी कीज परफेक्टली काम कर रही हैं। मैकेनिकल कीबोर्ड है और इसके साउंड में अभी तक कोई भी चेंजेस नहीं आए, जैसे इसके थे वैसे अभी भी है। थोड़े बहुत एक आध कीज इधर उधर कुछ अजीब आवाज करते हैं पर मुझे कभी उसके बारे में पता नहीं चलता। कभी कभी थोड़ी सी अलग साउंड आती है बट नॉर्मली ठीक रहता है। ड्यूरेबिलिटी में अगर मैं इसके लाइटिंग की बात करूं तो उसमें भी मुझे अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं देखने को मिली। सारी लाइट्स इसकी परफेक्टली काम करती हैं। उसका जो USB केबल है, जो उसका मतलब पूरा वायर है, वो भी अभी तक काफी अच्छे कंडीशन में, मतलब थोड़ा रफ यूज हुआ है ये, उसके बावजूद ये अच्छी कंडीशन में है। तो ड्यूरेबिलिटी वाइज तो मुझे ये कीबोर्ड बहुत अच्छा लगा। आपको अगर लंबा चलाना है कोई कीबोर्ड तो भाई ये आपके लिए परफेक्ट रहेगा। दूसरी अच्छाई मुझे इसकी ये लगी कि मुझे थोड़ा प्राइस से लेके कंसर्न था यार कि 2000 रुपए का है मैकेनिकल कीबोर्ड। 2000 रुपए में उतने अच्छे की उम्मीद थी नहीं, लेकिन ये काफी अच्छा है। मतलब जो इसकी मैकेनिकल कीज है वो प्रॉपर फील देता है। ये नहीं बोलूंगा कि एकदम 6000 वाले कीबोर्ड से मैं सीधा इसका कंपैरिजन कर दूंगा, नहीं वैसा तो नहीं है, बट बाकी मार्केट में जितने भी मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स हैं मुझे उनके मुकाबले इसकी फील ज्यादा पसंद आती है। लाइट्स में भी इसमें कस्टमाइजेबल ऑप्शन कई सारे हैं। वैसे सही बताऊं मैंने 10 महीने में बहुत सारे यूज भी नहीं किए, मतलब कुछ ही एक आध दो मैंने यूज किए। एक थोड़ा ब्रीदिंग इफेक्ट वाला, एक थोड़ा कांस्टेंट वाला और कभी कभी थोड़ा बहुत इफेक्ट यूज करता हूं, पर नॉर्मली मैं बहुत ज्यादा लाइटिंग इफेक्ट्स यूज नहीं करता तो उसके बारे में कुछ खास रिव्यू तो नहीं है। पर हाँ ये है कि मतलब सारे इफेक्ट्स बराबर से काम करते हैं, कोई मतलब सारे इफेक्ट्स अपने आप में यूनिक है। बात करूं उसके स्टैंड्स और ग्रिप्स की तो भाई ग्रिप के मामले में भी कीबोर्ड काफी अच्छा है। एक बार कहीं रख दो तो हिलता हिलता ज्यादा नहीं है। प्लस जो इसके स्टैंड्स हैं वो मतलब थोड़े से चीप क्वालिटी के हैं बट अपना काम ये कर लेते हैं थोड़ा लिफ्ट करने का। अब आते हैं थोड़ा इसकी बुराइयों पे। तो बुराइयां मतलब ऐसी हैं कि मतलब ये किसी भी कीबोर्ड में हो सकती है। मैंने थोड़ा ज्यादा ही डिटेल में बुराइयां निकाल दी हैं तो एकदम इसे जज मत करिएगा, पर है ये सारी बुराइयां। तो यार जो सबसे पहली बुराई इस कीबोर्ड में है वो है इसका डस्ट एक्यूमुलेशन। कीबोर्ड मेरा बंद स्पेस में भी रहता है, उसके बावजूद इस पे डस्ट काफी मतलब आ जाता है और मतलब काफी इरिटेटिंग चीज है यार कि मतलब इतना डस्ट इसमें आ जाता है और काफी वो बेकार लगता है। अपना पीसी चलाने से पहले मुझे आधा घंटा तो इसकी क्लीनिंग में लगता है यार, क्योंकि पूरा डस्ट इस पर हमेशा ही जमा रहता है और उसे क्लीन करना बहुत मुश्किल है यार। बार बार हर बटन्स के बीच में डस्ट है जो मुझे काफी खराब लगता है। थोड़ा सा ये मतलब डस्ट मैग्नेट है, इस पर मतलब थोड़ा सा भी डस्ट आता है तो भाई ये बैठ जाता है, इस पर जल्दी निकलता भी नहीं, मतलब आराम से साफ नहीं होता है ये। इसकी एक ये मुझे थोड़ी प्रॉब्लम लगी। दूसरा ऐसे इशू मुझे ये लगा इसके कंफर्टेबिलिटी से रिलेटेड, क्योंकि कीबोर्ड है ये काफी ऊंचा और अगर वो आपके पास जो हैंड रखने के लिए जो पैड्स आते हैं वो अगर नहीं है तो थोड़ी दिक्कत हो सकती है। क्योंकि कभी कभी क्या होता है यार कि जब मैं 2-3 घंटे गेम खेलता हूं तो मेरी उंगलियां थोड़ी दर्द करने लगती है, क्योंकि वो उतने कंफर्टेबल पोजीशन में होती नहीं है और काफी मतलब थोड़ा सा दिक्कत होता है इस कीबोर्ड से, क्योंकि उतना कंफर्टेबल मुझे लगता नहीं। तीसरी प्रॉब्लम है इसका वेट यार। वेट के वाइज ये कीबोर्ड थोड़ा मुझे हैवी लगता है और मतलब ऐसा लगता है कि अगर कभी गलती से मुझसे ये गिरा तो जरूर कुछ इसके साथ बुरा हो सकता है। और कीबोर्ड का साइज भी भाई बहुत ज्यादा है। अगर आपको भाई नंपैड की जरूरत नहीं है तो कोशिश करिए कि बिना नंपैड वाला ही कीबोर्ड लेने की कोशिश करिए, क्योंकि ये काफी बड़ा कीबोर्ड है, काफी डेस्क पे मेरी जगह लेता है। इस कीबोर्ड में एक और प्रॉब्लम है यार जो मतलब शुरुआत में भी थी और अभी भी मुझे थोड़ा इरिटेट करती है, वो है इसकी विगली कीज। मतलब थोड़ा सा ये जो शिफ्ट है ये बहुत ज्यादा विगल करता है, मतलब कीज उतने स्टडी फील नहीं होते, काफी विगल ये करते हैं। थोड़ा स्टडी होता तो अच्छा भी लगता है, ये काफी विगली है तो एक स्टडीनेस की जो फील होती है वो नहीं आती और कभी कभी ये इतने विगली
इसलिए होते हैं कि कभी कभी कंफ्यूजन हो जाता है कि मैं कौन सा की प्रेस कर रहा हूँ, और कभी कभी रॉन्ग टाइपिंग भी उसके वजह से हो जाती है। तो ये थोड़ी सी मुझे इस की के साथ प्रॉब्लम लगा। बाकी ओवरऑल देखा जाए तो इस कीबोर्ड से मैं बहुत ज़्यादा शिकायत नहीं कर सकता, क्योंकि जिस दाम पे ये मैकेनिकल कीज प्रोवाइड कर रहा है वो भाई काबिल तारीफ है। क्योंकि 2000 रुपये में एक ही 2 कीबोर्ड्स और हैं जिसमें मैकेनिकल कीबोर्ड मतलब मैकेनिकल है, जो बाकी सब सेमी मैकेनिकल या मेम्ब्रेनी कीबोर्ड है 2000 के अंदर। कोई तो 4000 में भी भाई मेम्ब्रेनी कीबोर्ड्स देते हैं। तो मतलब मैकेनिकल कीबोर्ड आपको मिल जाएगा कम दाम में। तो अगर आपको मैकेनिकल कीबोर्ड चाहिए, नम पैड वाला कीबोर्ड चाहिए, तभी आप इस कीबोर्ड के साथ जाए, वरना मैं आपको फिर रिकमेंड नहीं करता इस कीबोर्ड को। कोई मतलब इतना भी खास कीबोर्ड ये है नहीं, मैकेनिकल फील जरूर देता है बट डेस्क पे जगह काफी लेता है, और कीज इसकी उतनी स्टडी मुझे लगते नहीं। तो इसके वजह से थोड़ा सा इसका ये सब इशू है। कलर्स भी इसमें आपको सिर्फ रो वाइज मिलते हैं, तो आप किसी अपने थीम से इसे अटैच नहीं कर सकते। जैसे मेरे वॉलपेपर में ब्लैक और ग्रीन है, मेरा माउस ब्लैक और ग्रीन है, तो मैंने सोचा ये भी ब्लैक है, इस पे अगर ग्रीन लाइटिंग होती तो मजा आ जाता, पर मैं वैसा कलर चेंज नहीं कर सकता क्योंकि हर रो का कलर इसमें फिक्स्ड है। अब बहुत लोग एक कंपैरिजन वीडियो भी मांग रहे थे कि इसका HP की GK 100 के साथ भी कंपैरिजन करें। तो सही बताऊं, वो मुझे एक मामले में इससे बेटर लगा, वो है उसका हाइट। उसकी हाइट कंपैरेटिवली इससे कम है, और मुझे जहां तक लगता है वो लाइट वेट भी होगा। ये जो प्लास्टिक फील देता है वो शायद प्लास्टिक फील नहीं देता, उसका थोड़ा मेटालिक बिल्ड है, तो वो आप ले सकते हो, देख सकते हो। वैसे दोनों ही सिमिलर कीबोर्ड्स हैं, ज्यादा फंक्शनैलिटी में डिफरेंस नहीं है। तो ओवरऑल यही था मेरा इस कीबोर्ड का एक रिव्यू, काफी 10 महीने इस्तेमाल करने के बाद। तो यूज में तो मुझे कभी प्रॉब्लम बहुत आई नहीं, वही थोड़ा सा हाथ वाथ रखने में दिक्कत होती है और थोड़ा स्टडीनेस का है, बाकी तो कुछ नहीं। उम्मीद है आपको ये रिव्यू पसंद आया हो। अगर आ गया तो वीडियो पे एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल कर दीजिएगा ताकि आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिलती रहे। बाकी देश को स्वस्थ रखिए, अपने आप को स्वस्थ रखिए, हमें भी थोड़ा स्वस्थ रखिए। इसी के साथ चलते हैं। जय हिंद, जय भारत।